हेलो एवरीवन, वेलकम इन आवर यूट्यूब चैनल। तो सर्दियाँ आ गई है और खांसी सर्दी की प्रॉब्लम जो है वो सभी के साथ होते हैं। सर्दियों में सभी लोग परेशान हो जाते हैं खांसी सर्दी से। थोड़ा सा ठंड लगी कि सर्दी खांसी शुरू हो जाते हैं। तो आज हम लोग आप लोगों के साथ ये काढ़ा लेके आए हैं जिसे पीने से सर्दी खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा। आपको सर्दी खांसी नहीं भी है तो भी आप रोज़ दिन में एक बार पिए, आपको सर्दी खांसी से काफ़ी राहत मिलेगी और जल्दी खांसी और सर्दी की प्रॉब्लम नहीं होगी ठंडी भर। तो चलिए देख लेते हैं कि ये काढ़ा हम कैसे बनाए हैं और हम अपने घर में भी खुद हम लोग पीते हैं इस काढ़ा को। तो अगर आप खांसी और सर्दी से परेशान है तो भी पीजिए, नहीं परेशान है नहीं है आपको तो भी आप दिन में एक बार पीजिए, काफ़ी राहत होता है। तो चलिए अब इसका हम देख लेते हैं एक छोटी सी रेसिपी कि कैसे बनते हैं। बहुत जल्दी बन जाती है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, 2 गिलास पानी ले लेंगे। काढ़ा अगर आपको समझ में नहीं आए तो मेजरमेंट के लिए हम बता रहे हैं। तो 2 गिलास हम पानी ले लिए हैं। पानी जब हल्का गर्म हो जाए तब हम इसमें तुलसी के पत्ता डालेंगे। हम 2 आदमी के लिए बना रहे हैं, आप जितने आदमी के लिए बनाएं उस हिसाब से आप सभी जो भी सामान हम इसमें डाल रहे हैं वो डालें। 4 लौंग डाले हैं और 5 से 6 काली मिर्च को कूट के डाल दिए हैं। थोड़ी सी हल्दी डाले हैं, हल्दी ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा डालेंगे। हल्दी डालने से क्या होता है कि जो सर्दी खांसी जब भी होती है ना तो हमें हमारे शरीर में एक अलग सी पेन होने लगती है, तो उससे काफ़ी राहत मिलती है। तो इसलिए हम थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें काला नमक डालेंगे। अभी हम यहाँ पे अदरक जो है वो कूट के डाल दिए हैं, थोड़े से अदरक भी डाल दिए हैं और इसे अच्छे से हम बॉईल करेंगे। मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे, हाई फ्लेम नहीं करेंगे। हाई फ्लेम करेंगे तो पानी जल्दी जल जाएगा। फिर जो भी हम इसमें डाले हैं अदरक, तुलसी का पत्ता, ये सभी का जो भी बेनिफिट है वो नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए हम मीडियम फ्लेम पे ही धीरे धीरे पकाएंगे। और ये काढ़ा काफ़ी फ़ायदा करता है। आपके घर में जितने भी लोग हैं सभी लोग इसे पी सकते हैं। हम लोग खुद इसे बनाते हैं और पीते हैं। अभी हम लोग भी सर्दी खांसी से थोड़े से परेशान हैं तो हम लोग पीते हैं, काफ़ी राहत मिलती है। अगर आप ज़्यादा खांसी सर्दी से परेशान हैं तो आप डॉक्टर से दिखा के दवा भी ले लीजिए और साथ में इसे भी पीते रहिए। ये देखिए, ये आधा गिलास तक हो गया है। अब ये काढ़ा बनके रेडी हो गया है। ये काफ़ी फ़ायदा करता है। आप 8 साल से ऊपर के बच्चे जो भी हैं, 8 साल के नीचे के बच्चे को नहीं पिलाइएगा बिना डॉक्टर से पूछे हुए। 8 साल के जो बच्चे ऊपर के हैं वो सभी पी सकते हैं, बाकी तो बड़े लोग सभी पी सकते हैं। काफ़ी फ़ायदा करता है। अभी ये काढ़ा बनके रेडी हो गया है। हम 2 जन के लिए बनाए हैं। आपको जितने लोग के लिए बनाना है उस हिसाब से जो मेजरमेंट बताए हैं उस हिसाब से आप ले लीजिए। अगर आपको खांसी सर्दी नहीं है तो आप दिन में कभी भी जब भी आपको टाइम मिले आप एक बार बना के पीजिए। अगर सर्दी खांसी से आप परेशान हैं तो आप 2 बार पीजिए इसे, काफ़ी फ़ायदा करता है ये। अब सबसे लास्ट में हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी घी, गाय का घी डालेंगे हम। अब हम इसमें थोड़ी सी घी डाल देंगे, आधा चम्मच तक हम गाय का घी डाल देंगे।
घी डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे गरम में ही पिएंगे। जैसे चाय पीते हैं वैसे हम पी लेंगे। काफ़ी फ़ायदा करता है, तो काफ़ी फ़ायदेमंद चीज़ भी है। तो आप भी बनाइए और पीजिए और ठंड में सर्दी खांसी की परेशानी से दूर रहिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब और शेयर भी कीजिए।